बता दें। अगर आपको कोल्ड है, कफ है, साइनस है या माइग्रेन है, इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है तो मैं आपके लिए एक वेस्टर्न स्विच वर्ड लाई हूँ। इस स्विच वर्ड को आपको स्ट्रॉन्ग इंटेंशन के साथ डेली 51 टाइम्स चैंट करना है। ये स्विच वर्ड है एयाल डाबरे, एयाल डाबरे, एयाल डाबरे, एयाल डाबरे, ऐसे आपको चैंट करना है और डेली 51 टाइम्स चैंट करना है। देखिए कुछ ही दिनों में आपका कोल्ड, कफ, साइनस, माइग्रेन में आपको रिलीफ मिलने लगेगा और आप अच्छा फील करने लगेंगे। और ऐसे ही और स्विच वर्ड्स की हेल्प लेने के लिए मुझे फॉलो करें। थैंक यू।